सैलाब का पानी अभी उतरा ही नहीं कि सूबाई दारुल हुकूमत समेत सूबे के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला शुरू हो गया। दिन हो या रात कई कई घंटे तवातर से बिजली गायब रहती है। बहुत लोड शेडिंग है, बहुत मच्छर है, सारे छोटे बच्चे बीमार हो गए और लोड शेडिंग बहुत होता है इधर। लोड शेडिंग का बहुत ज़्यादा मसला है, इस तरह करते तो कुछ हल निकालने। गर्म सर्द होते हुए मौसम की बदलते हुए त्यौहार जब बिजली ना हो और भी मुसीबत बन जाते हैं। लोड शेडिंग का तो बहुत बड़ा मसला है। इधर तो एक लाइटिंग का बंदोबस्त नहीं है, बच्चे हैं और मच्छर भी हैं। सारी रात एक दिन ट्रांसफार्मर फ्यूल हो जाता था तो तकरीबन 12 बजे 1 बजे तक बिजली नहीं थी। कहा गया था कि रमजान में बिजली की लोड शेडिंग नहीं होगी, लेकिन कल ही से मुख्तलिफ इलाकों में बिजली ऐसे गायब है जैसे कि कुछ अरसे से खैबर पुख्तनख्वा में इत्मीनान और खुशी। फखरुद्दीन सैयद, आज न्यूज़, पेशावर।